हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। जैसे कि मैं कह रहा था कि मेरा दिल्ली में विजिट होने वाला और दिल्ली में विजिट हो भी रहा है। और ये हमारे फ्रेंड डॉक्टर शिवम तिवारी, ठीक है, हमारी और इनके साथ मतलब जो ये शालीमार बाग में हम लोग पेशेंट देख रहे थे, और वो नेक्स्ट मंथ से आप लोग के कंटिन्यू ये सुविधा मिलेगा। और मेरे ना रहने पे ये फॉलोअप सारे ये लेंगे और आप लोग को ट्रीटमेंट करेंगे। काफ़ी टाइम से हम लोग 2-3 साल साथ में रह करके स्टडी किया हम लोगों ने, तो आप आकर के ट्रीटमेंट लीजिए और लेकर के देखिए। बाकी एक छोटा सा डेमो आप लोग के सामने, जस्ट इसको लॉक करना है। लॉक करो। ओके, यही रहना है बाबू। एल्बो क्लोज। एल्बो क्लोज करो, एक लंबा सा सांस ले लो। एल्बो क्लोज। लंबा सा सांस लो, लंबा सांस छोड़ो। हाँ, ओके। कैसा लग रहा है आप दोनों को? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा फील हो रहा है ना? क्रैक फील हुआ? हाँ जी, आवाज आई? हाँ जी, आवाज आई। गुड। अब देख, तो बस ये हम कहेंगे एक छोटा सा नमूना था आप लोगों के साथ। आप आकर के